बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज आपका भाई पहुँचा राजनपुर बकरा मंडी के अंदर। आज आपको राजनपुर बकरा मंडी का विज़िट कराता हूँ। मैं तकरीबन 6 से 7 मंथ के बाद इस मंडी में आया हूँ। आज आपको इस मंडी का विज़िट कराते हैं। मेरे प्यारे भाई, यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, हमारे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। एक बड़ी कमाल की चीज़ सामने खड़ी है, वो भी आपको दिखाते हैं और इनका रेट भी पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, कितना रेट मांग रहे हैं भाई? 1,90,000। फाइनल कितने में देंगे? जो देने वाली बात हो यार, वो बात करनी है, पक्की बात। 1,70,000 रुपये में। ज़रा पीछे होना, बकरे दिखाना आप। ये दोस्तों 1,70,000 रुपये की जोड़ी कह रहा है। बकरे आप लोग देख सकते हैं। तो भाई से पूछते हैं दोंदे हैं या खीरे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से आगे आपको और भी जानवर दिखाते हैं। इस मंडी के अंदर आज ना खस्सी बकरा काफ़ी ज़्यादा आया हुआ है। अच्छा भाई, ये दोंदे हैं या चौगे हैं? एक धुंधा खीरा है, एक अभी खीरा है, एक 2 दांत है। कौन सा 2 दांत है? खीरा। ये अभी खीरा है, ये वाला अभी खीरा खड़ा हुआ। ठीक है मेरे प्यारे भाई, ये आप लोग जानवर देख लें। पीछे से आपको सही माने में दिखाता हूँ। बड़ी मंडी होती है राजनपुर की, मोहम्मदपुर की भी। अल्हम्दुलिल्लाह से आज आपको राजनपुर मंडी का विज़िट करवाते हैं। अच्छा दोस्तों, ये चीज़ आप अक्सर देखते हैं, कराची के जो फार्मर होते हैं ना, जो बड़े फार्मर हैं, सूती यानी कि गोट फार्म वाले हैं, और भी फार्मर हैं, उनके पास ये चीज़ें मैं देखता हूँ। मैंने खुद लाइव में ये चीज़ पहली बार देखी है दोस्तों। तो इससे रेट पूछते हैं इनसे, बाबा जी से क्या मांगते हैं और ये कितने में देंगे और ये कौन सी नस्ल है। बाबा जी कितना मांग रहे हैं? नहीं, झूठ वाली बात ना करें, जो बात है वो बताएं। इधर देखें, 65 का। फाइनल कितने में देंगे? अच्छा चाचू, ये कौन सी नस्ल है? ईरानी है। अभी दोंदा या खीरा है? 2 दांत है। 55,000 रुपये कह रहे हैं मेरे प्यारे भाई। ये आप लोग जानवर देख लें। अल्हम्दुलिल्लाह से इसकी क्वालिटी देखें, इसकी खूबसूरती आपके सामने है। अगर आपको ये चाहिए, आप मेरे साथ रब्ता कीजिएगा, मैं इनका नंबर ले लूँगा, इनसे पूछूंगा अगर ये आपको मिल गया तो। और बाकी मेरे प्यारे दोस्तों, ये अभी खस्सी बकरों की लाट भी अभी आ चुकी है। हालांकि खस्सी बकरे रमज़ान के अंदर आते हैं या रमज़ान के एंड में आते हैं, लेकिन माशाल्लाह से कल भी आए हुए थे राजनपुर मोहम्मदपुर में। आज मैं राजनपुर में आया हूँ, लेकिन ये वीडियो शायद मैं ये अपलोड आज कर सकूँ, ये नहीं तो ये 1-2 दिन के बाद ही करूँगा, क्योंकि आज मैंने अपने फार्म के भी जानवर दिखाने हैं। प्यारे भाई, कितने बकरे हैं ये टोटल? दोंदे हैं या खीरे हैं अभी? अच्छा, कितना रेट मांग रहे हैं? फाइनल कितने में देंगे, जो देने वाली बात है? चाचू जी आपका बताएं, सच्ची बात बतानी, कितने में फाइनल हो जाएंगे? वो देने कितने के? फाइनल बता दें। 90 के नहीं। अगर हम कहें हमें 75 में दे दें तो नहीं देंगे। अच्छा सच बताना, झूठ नहीं बोलना। मंडी में कितना रेट लगा है? 85-86 लगा है। सही बता रहे हैं? अच्छा दोस्तों, ये कह रहे हैं मुझे 85,000 के हिसाब से रेट लगा है। तो इसके अंदर ये चीज़ भी साथ है, ये भी आप लोग बकरा देख सकते हैं। तो आपने लाजमी बताना है कि ये वाकई रेट इनको लगा होगा या नहीं लगा होगा। बाकी मेरे प्यारे भाई, हमारा वीडियो बनाने का एक ही मकसद होता है, आपको शौक़ कराना, अच्छे जानवर दिखाना। बाकी हम आपको अपने फार्म का भी विज़िट कराते हैं, मंडी का भी विज़िट कराते हैं। इसलिए कराते हैं ताकि आप लोग सस्ती और अच्छी ख़रीदारी करें और अच्छे जानवरों का शौक़ करें। बाकी आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे भाई। और माशाल्लाह से दोस्तों, ये लाट खड़ी है, ये भी आप लोग चेक कर सकते हैं, बड़ी ज़बरदस्त है। ये मुझे ज़्यादातर खस्सी बकरे लग रहे हैं, फिर भी भाई से पूछते हैं। शबाज भाई, सारे खस्सी हैं? कितने बकरे हैं टोटल? कितना रेट मांग रहे हैं आप? फाइनल कितने में छोड़ेंगे सर? 65। दोंदे इसके अंदर कितने हैं? 2-3 बकरे दोंदे और एक चौगा है, बाकी खीरे हैं। और ये एक आंडल है, बाकी सारे खस्सी हैं। अच्छा थोड़ा सा पीछे होना शबाज भाई। ये मैं दोस्तों आपको दिखा रहा हूँ, 65,000 के हिसाब से बता रहे हैं, लेकिन ये आपको तकरीबन मौके पे जब आप आएंगे, ये बकरा आपको कमो पेश तकरीबन 60 तक बन जाएगा। अच्छा, यही आंडल अगर इसमें लेंगे तो उसका रेट थोड़ा कम होता है, खस्सी बकरे का इसके अंदर रेट ज़्यादा होता है। ठीक है मेरे भाई, ये आप लोग जानवर देख लें। वैसे इनके भाई के साथ सौदा भी हो रहा है, शबाज के, इसका जमशेद जो भाई है, ये आप लोग देख लें। जानवर सारे अच्छे हैं माशाल्लाह से। आगे चलते हैं, आपको और भी मंडी का विज़िट कराते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे दोस्तों की फरमाइश थी कि यार हमें राजनपुर मंडी का लाजमी विज़िट करवाएं शादी भाई। चलो सीज़न स्टार्ट है, मौसम भी साफ़ है, तो मैंने कहा अपने दोस्तों को मंडी का विज़िट करा ही देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से ये एक बकरा ये खड़ा हुआ है और एक ये खड़ा है, ये भी खस्सी लग रहे हैं मुझे। इनका रेट पूछते हैं।
ये क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे। ये चाचू बंदा नहीं खड़ा हुआ, नहीं तो इसका रेट वगैरह लेते। तो आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं। चाचा आज़म के बकरे खड़े हुए खस्सी, मैंने ये आपको दिखाने हैं। ये यूँ समझ लें हमारे अपने इलाके के आए हुए हैं। ये इन्होंने इधर से परचेज़ किए हैं, ये उधर लेके जाएंगे डेरा गाजी खान में। 2, 4, 5 बकरे। कोई भाई अगर आप में से लेना चाहे, ये बकरे आपको अल्हम्दुलिल्लाह से मिल जाएंगे। आप मेरे साथ व्हाट्सएप पे रब्ता कीजिएगा। इनका रेट भी मुझे पता है और मैं आपको बता भी दूंगा ये आपको किस रेट पे मिलेंगे। अभी बताना मुनासिब नहीं है क्योंकि उनका भी रोज़ी का मामला है। मैं वीडियो की बजाय कम रेट बोल दूँ, आपको झूठ बोलूँ, उसमें मज़ा नहीं आता। ठीक है मेरे प्यारे भाई, ये 5 खस्सी बकरे हैं। ये अगर आपको चाहिए होंगे ना, आप मेरे साथ रब्ता कर लीजिएगा। और ये भी दोस्तों एक खस्सी बकरा खड़ा है, इसका रेट पूछते हैं, बल्कि जोड़ी है। दोनों खस्सियाँ चाचू कितना मांग रहे हैं रेट? फाइनल कितने में देंगे? 1,30,000 रुपये की ये जोड़ी बनेगी। ठीक है मेरे भैया, आप लोग जानवर देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। सामने ना हमें एक ज़बरदस्त चीज़ नज़र आई है, ये चीज़ देखें, ये देखें, प्योर तोता शेफ ओरिजिनल चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें, ये चीज़ होती है ब्रीडिंग के लिए। बैठ के बकरा दिखाऊँ ना, ये आप लोग बच्चे की क्वालिटी देख लें, इसकी खूबसूरती आपके सामने मेरे भाई, बड़ी ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ है भाई। दोंदा है, खीरा है, 2 दांत। कितना रेट मांग रहे हैं? 2.5 लाख। फाइनल बताएं यार, झूठ बूट वो बात ना। 2.30। नहीं, जितने में देना है वो बात, 2.30 का फाइनल। इससे कम नहीं होगा। 1.5 तक समझ आता है? नहीं। इसको थोड़ा सा पीछे करो ज़रा, मैं ज़रा पीछे से आपको बकरा दिखाऊं। मेरी वीडियो के अंदर ये बकरा अभी भी स्क्रीन में कम आ रहा है मेरे भाई, बड़ा बकरा है, ज़बरदस्त चीज़ है। 2 लाख रुपए इसकी डिमांड कर रहे हैं और फाइनल मेरे भाई बता रहे हैं। ठीक है मेरे भाई, ये आप लोग देख लें, ये देखें मेरे भाई, बड़ी कमाल की और रोड क्लास चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें, ये बात माशाल्लाह। ये मेरे भैया आप लोग चीज़ देख सकते हैं, इन्होंने 2,30,000 रुपये बोला है। ये कमो पेश 1,60,000, 1,70,000 तक बन जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे भाई, तो अगर आप लोग इंटरेस्टिंग हैं तो आप रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह से ये चीज़ आपको मिल जाएगी। बाकी जो मेरा अपना आइडिया ज़ाती ना, वो तकरीबन 1.5 लाख तक है। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। ये बकरा खड़ा हुआ माशाल्लाह से। ये चाचा जी से रेट पूछते हैं, कितना मांग रहे हैं? ब्लैक बच्चा चाचू कितना रेट मांग रहे हैं? 50 फाइनल कितने में देंगे? 55,000 रुपये का फाइनल, ये 55,000 रुपये का बनेगा। ठीक है मेरे भाई, मंडी बड़ी होती है लेकिन आपको माशाल्लाह से अच्छे जानवर दिखाने का मकसद यही होता है, आप लोग हमारे साथ रब्ता करें, आपको सस्ते जानवर भी देंगे। और बात मेरे प्यारे भाई क्वालिटी की होती है। हाफिज़ साहब, दोंदे हैं, खीरे हैं, कितना मांग रहे हैं सर? 170। फाइनल कितने में छोड़ेंगे? देने वाली बात, इससे कम नहीं। 1,60,000 रुपये की जोड़ी कह रहे हैं मेरे भाई। आपने बताना है आपको ये मोहम्मदपुर मंडी महंगी लगी है, ये राजनपुर की महंगी रेट लगे हैं, क्योंकि कल तो मोहम्मदपुर में काफ़ी माल बिका है दोस्तों, मेरी सोच से भी ज़्यादा माल बिका है। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और ये माशाल्लाह से भाई से पूछते हैं 3 जानवरों का रेट, ये क्या मांग रहे हो और कितने में देख भाई, कितना मांग रहे हो रेट? 75 फाइनल कितने में दोगे? 65,000 रुपये की, 65,000 के हिसाब से बता रहे हैं। ये आप लोग देख सकते हैं मेरे भाई माशाल्लाह। और ये जोड़ी खड़ी हुई है, इनका भी रेट पूछते हैं भाई से, ये भाई क्या मांग रहे हैं और कितने में देगा? भाई कितना रेट मांग रहे हैं? 1,10,000। फाइनल कितने में देंगे? फाइनल 90,000 रुपये में, 90,000 रुपये में फाइनल बता रहे हैं मेरे भाई। ये आप लोग बकरे देख लें और इनके क्वालिटी और ख़ूबसूरती आपके सामने है। और ये चीज़ें देखें प्यारे भाई, ये जो एक बकरा कितने का है? 65,000 का। फाइनल कितने में देंगे? 55,000 रुपये का फाइनल दोस्तों, ये 55,000 रुपये का बता रहा है। ठीक है, ये आप लोग देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। और ये बकरे का भी रेट पूछते हैं, ये भाई क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे? कितना मांग दे भैया? फाइनल 75,000 का फाइनल, ये 75,000 रुपये का कह रहे हैं। ये भाई, ये इसका कितना मांग रहे हैं? फाइनल 75,000 रुपये कह रहे हैं। मेरी वीडियो नहीं आनी चाहिए, ये तुम आ गए हो। ठीक है। और ये दोस्तों 3 खस्सी बकरे खड़े हैं माशाल्लाह से, इनका भी भाई से रेट पूछते हैं। तीनों सिंगों के अंदर ज़बरदस्त चीज़ नज़र आई है, सामने देखें, बच्चा बड़ा ही खूबसूरत चीज़ है। इस तरह की चीज़ किसी को पता होती है, अगर मैं परचेज़ करूँगा, कोशिश करूँगा इस बच्चे की। भाई कितना मांग रहे हो 3 का? 3.5 लाख। फाइनल कितने में दोगे? 30-20 के।
3,20,000 रुपये के। क्या ये सोने की महंगियाँ देते हैं? कितनी बेची हैं अब तक? बहुत बेच चुके हो यार। जो देने लेने वाली बात हो ना वो करो। कितने में दोगे? मैं कहता हूँ मुझे 75 के दे दो। आप बताओ अभी। नहीं बनेंगे? चलें, ये वही बंदे होते हैं जो लाहौर भी जाके ना ज़लील व ख्वार होके यही बकरे वापस करके ले आते हैं, क्योंकि डबल रेट मांगना ये कहीं का भी असूल नहीं है। ये चीज़ देखें, बड़ा ही प्यारा प्रिंट है माशाल्लाह। भाई कितना मांग रहे हो इसका? 65,000। फाइनल कितने में दोगे? 60,000 रुपये में। ये रहीम यार खान जाएगा। नंबर बताओ अपना। 0322 890 1730। ये अगर रहीम यार खान में किसी भाई को चाहिए, ये इसके साथ वहाँ पे आप रब्ता कर सकते हैं। ये बकरा आपको वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है मेरे भाई, ये आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह। ये चीज़ देखें मेरे भाई, माशाल्लाह लाजमी पड़ेगा। बड़ी खूबसूरत चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह से। 32,000 रुपये इसकी डिमांड हो रही है। फ़ाइनल ये 28,000 रुपये तक का देगा, लेकिन मैंने इसको 23,000 रुपये बोला है, लेकिन ये अभी तक मुझे दे नहीं रहा। 23, 23.5 भी बोलूँगा इंशाल्लाह से। ये आप लोग देख लें। ठीक है मेरे भाई, ये देखें। अच्छा, ये वाले बकरे भी दोस्तों खसी खड़े हुए हैं, इनका भी रेट पूछते हैं भाई से। ये भाई क्या मांग रहे हैं और कितने में देंगे? टोटल 2, 4, 6 बकरे खड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग देख लें मेरे प्यारे भाई, ज़बरदस्त चीज़ें माशाल्लाह से। दोस्तों अभी आपको ना गब्बन बकरियों का भी रेट चेक करवाते हैं। ये आप लोग चीज़ें देख लें और इनकी क्वालिटी और ख़ूबसूरती आपके सामने। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें माशाल्लाह, लाजमी पड़ेगा। और कमेंट में अपनी राय लाजमी दीजिएगा मेरे प्यारे भाई। ये चीज़ देखें मेरे भाई, माशाल्लाह लाजमी पड़ेगा। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह से। इसका आपको हवाना भी दिखाता हूँ और इसकी क्वालिटी और ख़ूबसूरती आपके सामने बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखिए, और भी आपको बच्चों वाली बकरियाँ भी इसी वीडियो के अंदर दिखाई जाती हैं। ज़करिया भाई कितना मांग रहे हैं? 1,40,000। फाइनल देने वाली बात कर रहे हैं यार। नहीं यार, ये गाय नहीं है, बकरी है। 1,25 की फाइनल बने। इस तरफ ले ज़रा। 1,25,000 रुपये की फ़ाइनल कह रहे हैं। ठीक है मेरे भाई, ये आप लोग चीज़ की क्वालिटी देख लें और इसकी खूबसूरती माशाल्लाह। ये अपने घर की है या मंडी? अपने घर की है। कितना सुआ है? पहला, दूसरा सुआ है। दूसरे सुए की बकरी है मेरे भाई, ये आप लोग देख लें अल्हम्दुलिल्लाह से। और ये माशाल्लाह से दोस्तों अबलग प्रिंट की बकरी भी आपको दिखा रहा हूँ। ये भी आप लोग चीज़ चेक कर लें और इसकी खूबसूरती आपके सामने। चाचा हुसैन कितने मांग रहे हैं इसका रेट? चाचा जी फाइनल 5 रुपये भी कम नहीं करेंगे। फाइनल इससे कम नहीं होगा। 80,000 रुपये बता रहे हैं मेरे प्यारे भाई। मौके के ऊपर आएंगे ना, यूँ समझ लें आपको 70,000 तक की बन जाएगी। हाँ बताऊँ लाल बेटी, एक थाली बताएं। ये बकरी मैंने आपको दिखा दी है। आगे चलते हैं, आपको और भी दिखाते हैं। यहाँ पे ये बच्चों वाली बकरियाँ होती हैं और प्रेग्नेंट बकरियाँ भी होती हैं माशाल्लाह से। काफ़ी खूबसूरत रोड क्लास बकरियाँ। और ये मेरे भाई आप लोग देख सकते हैं, ये गबन बकरियाँ फुल तैयार। 2, 3, 4, 5 काफ़ी ज़्यादा खड़ी हुई हैं। 7 बकरियाँ आपके पास। कितना मांग रहे हो रेट भाई? वालिद साहब के पास खड़ी हैं। अच्छा, इनके वालिद साहब से पूछते हैं 7 बकरियों का कितना। चाचा रशीद कितना मांग रहे हैं 7 बकरियों का रेट? इधर आ जाए, इधर 1,10,000 रुपये मांग रहा है। अच्छा चाचू जी, फाइनल कितने में छोड़े? लाख रुपए में। दोस्तों ये बकरियां भी मैं आपको दिखा दूं। ये खड़ी है और एक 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 ये सामने वाली ये बकरी भी खड़ी है। ठीक है ना, तो आप ये ना समझे कि ये वाली बड़ी बकरियां माशाल्लाह से फुल हैवी साइज़ की बकरियां हैं। और ये बच्चों वाली बकरी है, इसके साथ 2 बच्चे हैं। शेरा प्रिंट की बकरी है। बच्चा देखें, एक मक्खी चीना है, एक शेरा प्रिंट के अंदर है। अच्छा चाचू, ये कितने में दोगे फाइनल? 90,000 की। फाइनल 75,000 की। 75,000 रुपये में। तो ये दूसरा सुआ है, पहला है? दूसरा सुआ है माशाल्लाह से। इसका दूसरा सुआ है। सारी बकरियां आप लोगों ने चेक कर ली अल्हम्दुलिल्लाह से। ये एक बड़े साइज़ की ये बकरी भी खड़ी है। ये भी आपको दिखाता हूँ आगे चल के। मिक्स माल काफ़ी ज़्यादा होता है, लेकिन यह है कि प्योर चीज़ें लेंगे ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा। ये भी चाचा हुसैन की बकरी है। ये भी देखें ना, बकरी ऐसी जैसे गाय हो माशाल्लाह से। ये देखें, ये चीज़ देखें ना अल्हम्दुलिल्लाह से। ये तो मेरे कैमरे के अंदर भी नहीं आ रही है, वीडियो के अंदर भी। ये देख लें मेरे भाई माशाल्लाह। चाचू जी ये कितने में देंगे फाइनल? 1,20 मंगने, 1,10 दे। ठीक हो गया दोस्तों, 1,20 मांग रहे हैं, 1,10,000।